चलिए अब इन लोग से मिलाते हैं, कैसा लगा, कैसा परफॉर्मेंस रहा इन लोग जब टाइपिंग दे रहे थे। तो बताइए जी, कैसा लगा आपको? कहाँ बोले, अच्छा लगा। थोड़ा प्रेशर फील हो रहा था। मूड फ्रेश करके दे रहे थे? नहीं, थोड़ा प्रेशर था जैसे वहाँ एग्जाम में होता है उसी तरह। और क्या, एग्जाम का ही माहौल होना चाहिए। बताइए जी आप। अच्छा ही था लेकिन थोड़ा सा घबराहट था। और तो हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम टाइपिंग को लेकर बात करेंगे, जो कि बेल्ट्रॉन का एग्जाम 14 सितंबर से होने वाला है। तो अभी हम दिखाएंगे कि किस तरह से टाइपिंग हमारे एग्जाम हॉल में होता है और किस तरह से बच्चे एग्जाम को देते हैं। और यहाँ पे ये भी देखेंगे कि कैसा परफॉर्मेंस है हमारे बच्चे का। और तो चलिए वीडियो में बने रहिए, हिंदी इंग्लिश दोनों टाइपिंग लेंगे, जो कि 10 मिनट का होगा, और देखेंगे कि कैसा इन लोग का परफॉर्मेंस रहता है। तो वीडियो में बने रहिए, चलिए स्टार्ट करते हैं। जो कि बच्चे यहाँ पे तैयार हैं और ये टाइपिंग देने के लिए रेडी हैं, ठीक है। और ये टाइपिंग स्टार्ट कर लिए हैं। देखते हैं इन लोग का क्या परफॉर्मेंस रहता है। और यहाँ पे टोटल अभी 5 बच्चे हैं, बाकी सारे बच्चे अभी घर पे सोए हुए हैं, जो कि कल से लगभग सारे बच्चे जुड़ जाएंगे। चलिए इन लोग को टाइपिंग करने देते हैं, डिस्टर्ब नहीं करते हैं और आगे देखते हैं। अभी आप इन लोग का लाइव देख रहे होंगे। अब इन लोग का समय समाप्त होने वाला है, जो कि अभी आप देख रहे होंगे। और इन लोग का तुरंत अभी आंखों के सामने रिजल्ट आ जाएगा कि आपका स्पीड क्या है, आपका परफॉर्मेंस क्या है, आपको और क्या करना है, सारा चीज़ हम बता देंगे। वीडियो में बने रहिए। देखते हैं अभी एक बच्चा का यहाँ पे टाइपिंग हो गया है। अब देखते हैं इनका क्या स्पीड है। सबसे पहले सबको होने देते हैं, आप लोग छोड़ दीजिएगा, वैसे ही टाइम खत्म हो गया होगा। 2 बच्चा का टाइम खत्म हो गया है। अब देखते हैं इनका, एक और इनका भी खत्म हो गया है। अब देखते हैं क्या इन लोग का स्पीड रहा है। चलिए नाम तो नहीं लेंगे, लेकिन देखिए एक बच्चा का स्पीड है आपका, ये हिंदी टाइपिंग में 10 मिनट का लाया है 35 का स्पीड, ठीक है। एक्यूरेसी 93, थोड़ा एक्यूरेसी कम है, इनको एक्यूरेसी पे ध्यान देना होगा। और एक और बच्चे हैं, इनका देखिए, इनका है 34, एक्यूरेसी थोड़ा कम है, 91 है। एक्यूरेसी पे थोड़ा ध्यान देना। इनको है 30 का स्पीड, एक्यूरेसी इनका बहुत अच्छा है, 100%। और इनका है 35, जो कि इनका एक्यूरेसी कितना है, 92। थोड़ा एक्यूरेसी इनको पर ध्यान देना है। और एक और बच्चे क्या है, इनका देख लिया जाए, इनका 27 है, एक्यूरेसी 96 है। थोड़ा और मेहनत करने का जरूरत है। तो देख लिया अभी बिल्कुल एग्जाम का जिस तरह से एग्जाम में होता है उसी तरह से इन लोग से एग्जाम लिया गया, और डेली इन लोग का इसी तरह से एग्जाम लेंगे। ये हिंदी का था टेस्ट, ठीक। चलिए अब इन लोग से मिलाते हैं, कैसा लगा, कैसा परफॉर्मेंस रहा इन लोग जब टाइपिंग दे रहे थे। तो बताइए जी, कैसा लगा आपको? कहाँ बोले, अच्छा लगा। थोड़ा प्रेशर फील हो रहा था। मूड फ्रेश करके दे रहे थे? नहीं, थोड़ा प्रेशर था जैसे वहाँ एग्जाम में होता है उसी तरह। और क्या, एग्जाम का ही माहौल होना चाहिए। बताइए जी आप। अच्छा ही था लेकिन थोड़ा सा घबराहट था। और वो करते करते हो जाएगा। एग्जाम हो आपका तो फिर घबराहट होगा और डेली परफॉर्मेंस होगा, हर कोई ये इस वीडियो को, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। थैंक यू।